हेलो दोस्तों, आज का वीडियो है मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ को कैसे बढ़ाएं। सबसे पहले अपने मोबाइल के सेटिंग ऐप को ओपन करना है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने पर आपको मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे एक पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। थोड़ा और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करने पे आपको नीचे में मिल जाएगा मोनो आइडियो। तो यहाँ पे आपको अगर आपका ये ऑफ होगा तो सिंपली आपको इसको यहाँ से ऑन कर लेना। जैसे आप इसे ऑन कीजिएगा तो आपके मोबाइल का जो स्पीकर का आवाज़ है वो बढ़ जाएगा।